यूजी, मैं चाहता हूँ कि तुम और बाकी लोग भी इतने ताकतवर बनो कि उस शक्ति को हरा सको। हरा सके वो भी उसे? जिंदगी में मकसद हमेशा ऊंचा होना चाहिए बेटा। अब अगले 1 महीने तुम बस फिल्में देखोगे और मेरे साथ लड़ाई करोगे। आपसे लड़ूंगा? पता नहीं 1 महीने बाद मैं जिंदा बचूंगा या नहीं। फिर तुम तैयार हो जाओगे एक्सचेंज इवेंट में अपनी काबिलियत दिखाने के लिए। सर जी, एक बात पूछूं? हाँ बोलो, क्या बात है? ये एक्सचेंज इवेंट क्या है?